नमस्कार दोस्तों, मैं अनुज आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल यू आर टेक्निकल में। दोस्तों आज मैं एक ऐसा पीसी बिल्ड लेकर आया हूं जो कि 25,000 की रेंज में आपको PUBG जैसे गेम्स एक अच्छे खासे फ्रेम रेट्स के साथ आपको खिलवा सकता है। तो बिना किसी देरी के चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं अपने सबसे पहले कंपोनेंट से, जो कि है प्रोसेसर। अब हमने जो प्रोसेसर चूज किया है वो है AMD की तरफ से Ryzen 3। ये प्रोसेसर 3.7 गीगाहर्ट्ज की स्पीड पर काम करता है और आपको एक अच्छी खासी गेमिंग प्लस वीडियो एडिटिंग या फोटो एडिटिंग प्रोवाइड करा सकता है बिना किसी प्रॉब्लम के। ये आपको Amazon पे 7,000 के अराउंड मिल जाएगा। तो बढ़ते हैं अपने दूसरे कंपोनेंट की ओर, जो कि है हमारा मदरबोर्ड। मदरबोर्ड में मैंने चूज किया है Asus का H110MD। दोस्तों इस मदरबोर्ड में आपको दो USB 3.0 पोर्ट्स, 4 SATA पोर्ट्स हैं जो कि आपको फ्यूचर में और स्टोरेज बढ़ाने का ऑप्शन देती है। बढ़ते हैं अपने तीसरे कंपोनेंट की तरफ, जो कि है रैम। इसमें मैंने G.Skill Ripjaw की V8GB DDR4 रैम चूज करी है, जिसकी स्पीड 2400 MHz है। ये 8GB की एक स्टिक आपके लिए सफिशिएंट रहेगी डे टू डे वर्क करने के लिए, चाहे वो एडिटिंग हो या गेमिंग। चलिए बढ़ते हैं अपने सबसे मेन कंपोनेंट की तरफ। गेमिंग पीसी बिल्ड में सबसे मेन कंपोनेंट होता है ग्राफिक्स कार्ड, और दोस्तों इसमें हमने चूज किया है गीगाबाइट का GeForce GT 732GB ग्राफिक कार्ड, जो कि एक DDR5 ग्राफिक कार्ड है। इसमें आपको कोई भी लैग दिखने को नहीं मिलेगा अगर आप लो सेटिंग्स में गेम्स खेलते हैं तो। और ये आपके कई सारे AAA टाइटल्स को बिना किसी प्रॉब्लम के आपके पीसी में चला देगा। PUBG में इसमें 30 FPS आपको मिल जाते हैं बिना किसी प्रॉब्लम की, और इसकी प्राइस आपको अराउंड 8,000 मिलती है Amazon पे। अगर आप ऑफलाइन भी परचेस करते हैं तो इसके आपको प्राइस यही 8,000 के आसपास मिल ही जाएगी। हमारा अगला कंपोनेंट है एक हार्ड डिस्क ड्राइव, जो कि मैंने चूज करी है Seagate की न्यू Barracuda ST1000DM010। ये 1TB की 64 MB कैश के साथ मिलने वाली हार्ड डिस्क ड्राइव है। इसमें आपको SATA 6.0 GB/s की स्पीड मिलती है। इसमें आपको 2 साल की वारंटी भी मिलती है। अब इससे ज़्यादा आपको क्या चाहिए? तो दोस्तों इससे बढ़िया ऑप्शन आपके लिए नहीं हो सकता है इस प्राइस रेंज में एक हार्ड डिस्क ड्राइव का। अब बात कर लेते हैं अपने आखिरी कंपोनेंट, जो कि है केस और पावर सप्लाई यूनिट। दोस्तों ये दोनों मैंने कंबाइन लिए हैं क्योंकि मुझे कंबाइंड Amazon पर मिल रहे थे। इसमें मैंने चूज किया है iBall का X10 का केस और 450 वॉट्स के SMPS के साथ जो मिलता है। इसकी Amazon प्राइस है 2,320 के आसपास। ये आपको एक बेटर कूलिंग प्रोवाइड करा देगा, साथ में आपको एक गेमिंग पीसी जैसा लुक तो नहीं देगा, लेकिन एक अच्छी खासी डिसेंट क्वालिटी प्रोवाइड करा देगा आपके गेमिंग के टाइम पर। तो दोस्तों यही था हमारा बिल्ड, जो कि 25K के अंदर आपको एक अच्छी खासी गेमिंग प्लस रेंडरिंग प्रोवाइड करा सके। तो दोस्तों आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप ऐसा ही कंटेंट और देखना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक, वीडियो में कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन को भी जरूर दबा दे ताकि आपको हमारी नई नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।